our play school. Hello dear students, I think everyone is fine. Dear students, आज हम 3 लेटर साउंड पे वर्कशीट करेंगे. ओके तो लास्ट वीडियो में मैंने आपको अच्छे से 3 लेटर साउंड पढ़ाए थे. अगर आपने वो मेरी वीडियो नहीं देखी तो पहले वो देख लीजिए. उसमें अच्छे से 3 लेटर साउंड एक्सप्लेन किए हुए हैं. तो चलो आज की वीडियो हम स्टार्ट करते हैं. Subscribe our channel and click the icon for new updates. देखिए हमें क्या करना है इसमें. ये है हमारी वर्कशीट नंबर 1. ओके साउंड ऑफ सी क्या होता है? क ऐप. ऐप क्या है ये? ऐप. क ऐप कैप. आज हम नोटबुक में राइट करेंगे ताकि हमारी राइटिंग अच्छी हो. ओके और अच्छे से प्रैक्टिस हो जाएगी आपकी. क अब क्या आपने पेंसिल नहीं उठानी, यहीं से आपने ए ड्रॉ करना है. और फिर पी. क एप्पल कैप. ओके इस तरह से आपने राइट करना है. 2 टाइम यहाँ पे राइट करोगे आप. सेम इसी तरह से पहले सी यानी क ऐप कैप. अब कंप्लीट यहाँ पे राइट करना आपने. क कैप. ओके अच्छे से राइट करना है. और राइट करते टाइम मैंने बोला कि आपको पेंसिल नहीं उठानी. इससे क्या होता है, राइटिंग अच्छी नहीं होगी आपकी. और आपने प्रॉपर लाइन में ही राइट करना है. तो चलो नेक्स्ट देखते हैं. आपने यहाँ पे भी राइट करना है. ओके नेक्स्ट देखो क्या है. साउंड ऑफ एम क्या होता है? म. यस साउंड ऑफ एम क्या होता है? म. ऐप मैप. हम राइट करेंगे यहाँ पे म ऐप म एप्पल मैप. ओके इस तरह से आपने सुंदर राइट करना है. चलो 1 टाइम और राइट करें. आपने मेरे साथ स्पीक करना है. साउंड ऑफ एम मो प्लस ऐप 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 म ऐप मैप. क्या है? मैप. ओके इस तरह से आपने 1 टाइम और राइट करना है. और अच्छे से राइट करना और रीड करते रहना साथ में ताकि आपकी रीडिंग स्किल अच्छी हो. तो चलो ये थी हमारी आज की फर्स्ट वर्कशीट. अब देखते हैं हमारी सेकंड वर्कशीट. इसमें भी क्या करना हमें 3 लेटर साउंड. ओके कैप मैप तो हमने राइट किए थे ना फर्स्ट वर्कशीट पे, तो ये आप राइट कर सकते हैं. अब नेक्स्ट देखते हैं आज हमें क्या न्यू मिला है. साउंड ऑफ एन क्या होता है? न. साउंड ऑफ एन क्या होता है? न ऐप नैप. यहाँ राइट करेंगे हम न ऐप नैप. क्या है? नैप. ओके इस तरह से आपने इसे राइट करना है. साउंड ऑफ एन न ऐप नैप. और 1 टाइम यहाँ पे भी आपने राइट करना है नैप. ओके चलो नेक्स्ट क्या है. साउंड ऑफ टी क्या होता है? ट. साउंड ऑफ टी क्या होता है? ट ऐप टैप. राइट करेंगे हम अच्छे से यहाँ पे ट ए ड्रॉ करेंगे फिर पी. ट ऐप टैप. क्या है ये? टैप. इस तरह से आपने भी प्रॉपर लाइन में ही राइट करना है. ओके लाइनिंग का ध्यान रखना है. स्मॉल एक मिडिल वाली 2 लाइन में राइट करना है और कैपिटल टी फर्स्ट 3 लाइन में ड्रॉ करना है और पी 4 लाइन्स में ड्रॉ करना. ओके चलो नेक्स्ट देखते हैं क्या है. साउंड ऑफ एल क्या होता है? साउंड ऑफ एल क्या होता है? ऐप लैप. यहाँ राइट करेंगे हम एप्पल लैप. क्या है? लैप. आपने इस तरह राइट करना है. 1 टाइम यहाँ पे भी आपने राइट करना. ओके तो ये थी हमारी वर्कशीट नंबर 2 जो हमें सेकंड डे करनी है. अब देखते हैं हम हमारी वर्कशीट नंबर 3.
ये देखिए ये रही हमारी वर्कशीट नंबर 3। इसमें हमें क्या करना है, पार्ट्स ऑफ बॉडी। ओके, तो मैंने यहाँ पे 2 ही बॉडी पार्ट्स लिए हैं, EYER ईयर। ओके, तो हम यहाँ पे राइट करेंगे और लर्न करेंगे। ओके, स्पेलिंग हमें राइट करनी है और लर्न करनी है। यहाँ राइट करेंगे अच्छे से, EYER ईयर। ओके, इस तरह से आपने अच्छे से राइट करना है। 1 टाइम और राइट करते हैं हम। आई की क्या स्पेलिंग होती है, EYEI, EYER ईयर। ओके, इस तरह से आपने इसे राइट करना और लर्न करना है। 1 टाइम और राइट करें तो आपने मेरे साथ स्पीक करोगे। ओके, EYEI ईयर। ओके, अच्छे से आपने इसे राइट करना और लर्न करना है। ये 2 की 2 स्पेलिंग्स आपने आई की और ईयर की अच्छे से लर्न करनी है। ये थी हमारी वर्कशीट नंबर 3 जो आपको 3rd डे करनी है। ओके, तो आज के लिए क्या करना है, आपको वर्कशीट नंबर 1 करना है। ये वर्क आपने आज करना है। ओके, तो अच्छे से रीड करोगे और राइट करोगे। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। ओके, बाय, सी यू, गुड डे। Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.